ये जो बड़ा सा पानी का फव्वारा देख रहे हो, अगर इसे ना चलाया जाए तो करोड़ों का रॉकेट भी फुस हो जाए, क्योंकि जब एक रॉकेट लॉन्च होता है तो उससे 200 डेसिबल से भी ज्यादा डेसिबल्स की साउंड प्रोड्यूस होती है, जिससे निकलने वाली वाइब्रेशन रॉकेट और लॉन्च पैड दोनों को डैमेज कर सकती है। इसलिए इस आवाज को कम करने के लिए वाटर डायल्यूट सिस्टम का यूज किया जाता है, जिसमें लाखों लीटर पानी लॉन्च पैड पर छोड़ दिया जाता है, जिससे आवाज कम होती है। और साथ ही रॉकेट इंजन जो लिफ्ट होते वक्त बहुत ही ज्यादा गर्म हो जाते हैं, उन्हें भी ये पानी ठंडा करने में मदद करता है, ताकि एक सक्सेसफुल रॉकेट लॉन्च हो सके। और लॉन्च के बाद ये सारा पानी नीचे कलेक्शन टैंक में कलेक्ट कर लिया जाता है फ्यूचर मिशंस के लिए।